आज इन गाड़ियों में आतंकवादी जा रहे हैं, देखते हैं आखिर कौन सी गाड़ी आतंकवादी की है। अब मुझे तो इस गाड़ी पर शक हो रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले रुको। सेलिब्रिटी के लिए तो सब लाइक करते हैं, है ना? लेकिन आज जो लोग लाइक और सब्सक्राइब करेंगे वो अपने एग्जाम में अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। और देखो, आखिर में आतंकवादी की कार पकड़ी गई। हमने इसे पीट पीट कर इसका पापड़ बना दिया। सोचो ये कितना सही हुआ, क्या बात है।